हम कवर करेंगे कि अगर आप हिली एरियाज़ में यानी पहाड़ियों में और ढलवान पे गाड़ी चला रहे हैं मुसलसल, तो उस वक़्त आप गाड़ी की स्पीड कैसे कंट्रोल करें। अगर आप कार की ब्रेक से स्पीड कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे और कॉन्स्टेंटली आपने ब्रेक दबाई हुई है और फॉर मोर देन 30 सेकेंड्स, तो आहिस्ता आहिस्ता आपकी ब्रेक्स हीट अप हो जाएंगी और वो काम करना छोड़ देंगी। 1 मिनट तक मुसलसल अगर आप ब्रेक दबा के रखेंगे और गाड़ी ढलवान पे है और तेज़ चल रही है, तो हो सकता है आपकी ब्रेक्स फेल हो जाएं। उसकी वजह यह है कि ब्रेक्स हीट अप हो जाती हैं। तो जो असल असूल है कि आपने अगर स्लोप पे कार चला रहे हैं और ज़्यादा ड्यूरेशन के लिए गाड़ी चलानी है आपने, तो आप उस वक़्त इंजन ब्रेकिंग को यूज़ करते हैं। इंजन ब्रेकिंग को यूज़ करने का मतलब है, अगर आपकी ऑटोमेटिक गाड़ी है तो उसको ड्राइव से हटा के और 3, 2, 1 और इस तरह छोटे गियर में लेते जाएं टिल यू गेट द डिज़ायर्ड स्पीड जिस पे आप कार चलाना चाह रहे हैं। इसी तरह अगर आपकी मैनुअल ट्रांसमिशन की गाड़ी है तो उसमें फॉर एग्जांपल आप 4th में चला रहे थे तो उसको 3rd में कर दें और एक्सेलरेटर पे से पैर हटा दें, बिल्कुल आपकी गाड़ी स्लो होनी शुरू हो जाएगी। अगर आप मज़ीद स्लो करना चाहते हैं तो उसको 3rd से 2nd में डाल दें, गाड़ी मज़ीद स्लो होनी शुरू हो जाएगी। और स्लो करनी है तो 1st में डाल दें। ये करने से ये होगा कि गाड़ी का इंजन जो है वो यूज़ होगा टू ब्रेक एंड स्लो डाउन द कार इंस्टेड ऑफ द ब्रेक पेडल, और कॉन्स्टेंटली ब्रेक्स दबा के रखने से आपकी ब्रेक्स ओवरहीट करके ब्रेक्स फेल हो सकती हैं और दैट कैन बी अ वेरी डेंजरस सिचुएशन। तो इसलिए इंजन ब्रेकिंग को इस्तेमाल करें जब आप ढलवान पे हों, एंड यू कैन बी रेस्ट अश्योर्ड कि फिर आपकी कार का कंट्रोल आपके हाथ में होगा, बजाय इसके कि कोई इमरजेंसी हो जाए। अगर आपको इंजन ब्रेकिंग के बारे में कुछ और जानना हो तो कमेंट्स में पूछ लें, आई विल ट्राई टू एक्सप्लेन फर्दर। अदरवाइज थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो।